अंकल जी आंटी मुझे पढ़ा देगी क्योंकि मेरे पेपर आने वाले हैं। ए मैं तुझे नहीं पढ़ाऊंगी, तेरे पास खाने के पैसे तो होते नहीं, ट्यूशन के पैसे कहाँ से आएंगे? आंटी मैं कुछ भी करके आपके ट्यूशन के पैसे दे दूंगा, प्लीज मुझे पढ़ा लो। अरे ऐसे मत बोलो, वो कह रहे ना पैसे दे देगा। बेटा तुम जाओ अंदर पढ़ लो। अंकल जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया। बेटा मन लगा के पढ़ना। चिंटू टाइम हो गया, अब तुम जाओ। ठीक है आंटी चलता हूँ। अरे चिंटू बेटा रुको, पहले यहाँ पे आओ। हाँ अंकल जी बोलो। ये लो बेटा पहले खाना खा के जाओ, ट्यूशन की फीस की चिंता मत करना, वो नहीं लूंगा। थैंक यू अंकल। और दोस्तों प्लीज इन अंकल की वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना।